माय मेंटोर इज शानू कालरा मैम। मैम मेरा बहुत अच्छा रिजल्ट है। मेरे को लास्ट 7 to 8 ईयर से बहुत ज्यादा कफ प्रॉब्लम थी। हर एवरी डॉक्टर मेरे को यही बोला उन्होंने कि एलर्जी है, ये तो कुछ नहीं कह सकते इसके बारे में। एंड देन उसके बाद मेरे ट्यूबरक्लोसिस तक के टेस्ट हो गए थे डीएमसी में, तो कुछ डायग्नोज नहीं हो रहा था। अल्टीमेटली बाय गॉड्स ग्रेस मैं शानू मैम से मिली एंड शी सजेस्टेड मी न्यूट्रिशन। और विद डिस्क्लेमर आई टेलिंग यू मैम कि मेरा विद इन 10 डेज मैं परमानेंट मॉन्टेर एलसी की टेबलेट पे थी। वो मेरा मॉन्टेर एलसी का टेबलेट छूट गया था जो मैं पिछले लास्ट 7 ईयर से सफर कर रही थी। राइट, तो इट वॉज द अमेजिंग रिजल्ट फॉर मी।